नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम फ्लोरिकल्चर की एक बहुत बढ़िया स्पीसीज लेके आए हैं और इस स्पीसीज का नाम है पोर्चुलाका। इसे हम पर्सलेन या फिर कुल्फा साग के नाम से भी जानते हैं। यह एक पोर्चुलाका की स्पीसीज है। इसमें आपको बहुत सारी वैराइटीज देखने को मिल जाएगी। इसमें जो फ्लावर का कलर है अभी इस वैरायटी के अंदर वो पिंक कलर है और इसमें दूसरी वैरायटी के फ्लावर्स भी आपको देखने को मिलते हैं इस स्पीसीज के अंदर। अगर मैं इस स्पीसीज के मल्टीप्लिकेशन की बात करूँगा तो इस स्पीसीज का मल्टीप्लिकेशन बहुत ही आसान तरीके से हम इसको कटिंग के थ्रू सॉइल में ग्रो किया जा सकता है। इसको हम इस स्पीसीज की खासियत यह है कि इस स्पीसीज को हम कहीं से भी आप कट कर देंगे और इस कटिंग वाले पोर्शन को आप कहीं पे भी सॉइल के अंदर ग्रो कर देंगे तो यह ग्रो हो जाएगा। और अगर मैं बात करूँगा इस प्लांट के बहुत सारे मेडिकल यूसेज हैं। जैसे कि हम अगर फीवर हो गया, बुखार होता है या फिर डिसेंट्री हो जाता है या फिर इन्फ्लामेशन हो जाता है, से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या फिर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल विच मीन दैट स्टमक में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम इसी प्रकार से कुछ अच्छे प्लांट की स्पीसीज आपके सामने लेके आएंगे।